आज के वीडियो में हम जानेंगे इलेक्ट्रिक जग को हम पानी गर्म करने के लिए, दूध गर्म करने के लिए हम लोग कैसे चलाते हैं। सबसे पहले आपको ये बेस दिया होगा। बेस को आपको उस बोर्ड में कहीं पे जोड़ देना है। जोड़ने के बाद में इसमें यहाँ से एक स्विच दिया है, इसको प्रेस कर कर खोल लीजिएगा और फिर स्विच इसको इस तरह प्रेस कर कर बंद कर दीजिएगा। ये आपको ऑटोमेटिक स्विच दिया हुआ है, यहाँ से ऑन ऑफ करने के लिए ये ऑन ऑफ कर दीजिएगा। करने के बाद में एक यहाँ पे आपको इंडिकेटर दिया हुआ है, इंडिकेटर जैसे लाइन दीजिएगा तो देखिए स्विच मेरा ऑन है तो बताने लगा। अगर ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर देख सकते हैं।